गुड मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट्स. सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ चैप्टर द टाइनी टीचर. बट बिफोर प्रोसीडिंग टुवर्ड्स द चैप्टर, लेट्स बिगिन विद द ट्रेडिशन ऑफ द क्लास, एंड दैट इज ईडियम ऑफ द वीक. सो द ईडियम ऑफ द वीक इज बैक टू स्क्वायर वन. बैक मीन्स वापिस जाना. स्क्वायर वन का यहाँ मतलब है जहां से हमने शुरू किया था वहीं पे वापिस चले जाना. द मीनिंग ऑफ दिस ईडियम इज व्हेन यू आर बैक टू स्क्वायर वन, you are again where you were when you started to do something. If you go back to square one, you return to your starting point because your attempt to do something has failed. aapne koi kaam shuru kiya tha but that has not been successful. wo successful nahi ho saka and you had to start it from the starting point. है ना, जब आपने स्टार्टिंग पॉइंट से फिर दोबारा से शुरू किया तो उसको हम कहते हैं बैक टू स्क्वायर वन. सी एग्जांपल्स, इफ द गवर्नमेंट वोंट गिव अस एनी मनी वी शैल बी बैक टू स्क्वायर वन आई एम अफ्रेड. कोई सपोज किसी ने प्रोजेक्ट शुरू किया है एंड गवर्नमेंट फंडिंग इज नीडेड इन दैट, और वो कह रहा है कि मुझे डर है कि अगर हमें फंड नहीं मिले, हमें गवर्नमेंट ने कोई पैसा नहीं दिया, सो वी विल बी बैक टू द स्क्वायर वन, कि हम दोबारा से स्टार्टिंग पॉइंट पे पहुंच जाएंगे, है ना. वी वुड बेटर गो बैक टू स्क्वायर वन एंड ट्राई टू प्लान द होल इवेंट अगेन. सपोज किसी ने कोई इवेंट प्लान किया है और उसके बाद क्या हुआ, उसमें कुछ फॉल्ट आ गया, कुछ प्रॉब्लम आ गई, दैट इवेंट वॉज नॉट सक्सेसफुल, या उनको लगा शुरू करने से पहले कि हाँ प्लानिंग में तगड़ा कोई फॉल्ट है और ऐसे सक्सेसफुल नहीं होगा, सो वो कह रहे हैं कि वी वुड बेटर गो बैक टू स्क्वायर वन एंड ट्राई टू प्लान द होल इवेंट अगेन, कि हम वापस स्टार्टिंग पॉइंट से शुरू करते हैं और उसके बाद हम जो दोबारा है वो पूरा इवेंट जो है प्लान करेंगे. सो दैट मीन्स बैक टू स्क्वायर वन, वापस उसी जगह पे पहुंच जाना जहां से आपने शुरू किया था. एंड नाउ इट्स योर टर्न टू गिव मी एग्जांपल्स फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स. फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स आई एम गोइंग टू आस्क यू पीपल द एग्जांपल्स ऑफ दिस ईडियम. ओके, एम आई क्लियर? सो you will tell me one by one. I'll be asking 2 to 3 students daily. So please think of some good examples that suits to it. Right? So let's begin with the chapter. Let me share. So the first chapter from the book An Alien Hand, that is The Tiny Teacher. Okay. The Tiny Teacher. After reading this title, does something come to your mind? आप कुछ अंदाजा लगा सकते हो कि ये चैप्टर किस चीज के बारे में है? Yes, वंशिका मिश्रा. मैम, I have read the chapter, so it is about the ant. It is about the ant. You have read the chapter. Very good that you read it in advance. That is really nice of you. So the tiny, tiny means? Very small. So the tiny teacher. So as Vanshika told that this chapter is about the ant, so that means it is a tiny insect. I mean, in fact, it is the tiniest insect. The tiniest. सबसे छोटा insect मुझे लगता है यही होता है दुनिया में. And why it has been called a teacher? Why it has been called a teacher? As it teaches us to hard work. Okay, as teacher guides you to do hard work, not only hard work, teacher guides you to do many, many things, to be in discipline, to do hard work, to be in harmony, not to disturb the peace of any other. So here the tiny teacher means an ant is teaching us so many good qualities that if we follow those qualities, we can move ahead in our life and we can be successful. So this is really very interesting chapter, and we people even cannot imagine ki ek chota sa insect, itna chota sa jo insect hai, usse hame itna kuch seekhne ko milta hai. And what is their way of living? What do? How do they work hard? How do they live in colonies? Kya kya hota hai unke saath? How they have divided their work? Everything has been explained in this chapter in a perfect manner. बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है. So let's start it. Though so very small, the ant is unbelievably intelligent and hardworking.
अनबिलीवेबली मीन्स जिसको हम बिलीव कर ही नहीं सकते. अमंग द वेरियस काइंड्स द कॉमनेस्ट एंट इज ब्लैक और रेड. हमने भी अपने घरों में काली चींटियां या लाल चींटियां ही देखी हैं. आपने कोई और तरह की देखी है? Yes, ma'am. है ना, तो हमारे घरों में मोस्टली वी फाइंड दीज टाइनी इंसेक्ट्स एट आवर होम्स आल्सो. आई मीन या तो वो काली चींटी होती है या वो रेड चींटी होती है. और आपको पता है अगर रेड चींटी काट ले तो दर्द कितना होता है? Yes, ma'am, मुझे कल ही काटी थी. ओहो मैम, मुझे एक बार काली बड़ी वाली काली चींटी ने काटा था. मेरे नेल के अंदर सारा खून भर गया था. ओके ओके चलो. स्किन फूल जाती है. हाँ जी बेटा, हाँ जी. जैसे वास्प हमें स्टिंग कर दे या हनी भी स्टिंग कर दे, उसका दर्द तो और भी ज्यादा होता है ना. एंट से जो है वो बड़ी पिंचिंग होती है, बड़ी एक बड़ी शार्प सी पिंचिंग होती है. वो लगता है पता नहीं किसने क्या कोई पिन हमारे अंदर पोक कर दिया या क्या हुआ है. एंट्स लिव इन कंफर्टेबल होम्स. मैम पता है मेरी जल्द कब चढ़ जाती है. ओके बेटा, लेट्स स्टॉप इट नाउ, लेट्स प्रोसीड फर्दर. Ants live in comfortable homes called ant hills. सबको पता है, they live in ant hills. इन्होंने अपनी hills बनाई होती हैं, छोटी छोटी सी पहाड़ियाँ टाइप ही होती हैं वो. देखी है कभी आपने? मैम यस मैम, मिट्टी मिट्टी कलेक्ट करके उसका पूरा. मैं भी आपको होल भी होता है. यस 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 यस. जस्ट वेट. So, can you see this image? So, this is the type of anthill. I have taken an animated picture, right? So, this is the way they live in an anthill. And these are also called colonies. Ye colonies mein rehti hai, inhone apni puri colony banai hoti hai. And you can see different parts of their house. So, what is the use of different part of the house or the different room of the house? That we'll see, that we'll read in the chapter, okay? So let's begin with the chapter. Hanji. So name the smallest insect you have seen and the wisest. So obviously, and we know it now, till now we have come to know that it is an ant. Ye sabse chota insect hai aur sabse wise bhi. Sabse samajhdar hoti hai ye. Is it the fly? Makhi? No, it isn't. Is it the mosquito? No, not the mosquito. Then it must be the worm. Worm means koi keeda. No, none of these. It is the ant. Ant means chinti. Beta, kahi isko aunt pronounce karte hain. That is really wrong. Aunt, hum kisi chachi, mami, jisko hum auntie bolte hain, usko kaha jata hai. This is ant. So please take care of the pronunciation. It is the ant, the commonest, the smallest, but the wisest insect. सबसे ज्यादा कॉमन दिखने वाला, सबसे ज्यादा छोटा और सबसे ज्यादा समझदार. द स्टोरी ऑफ एन एंट्स लाइफ साउंड्स ऑलमोस्ट अनट्रू. ठीक है, इसकी जो स्टोरी है ना वो हमें सही सी नहीं लगती, सच्ची नहीं लगती. बट इट इज ट्रू. वॉट एवर वी आर गोइंग टू रीड इन दिस चैप्टर, दैट इज होली सोली ट्रू. वो बिल्कुल ट्रू बात है, बट वी कैन नॉट बिलीव आर आईज एंड आर ईयर्स. हम उसको सच नहीं मानते हैं कि एक छोटा सा इंसेक्ट इतना कुछ भी कर सकता है. बट पीपल हैव केप्ट एंट्स एज पेट्स एंड हैव वॉच्ड देयर डेली बिहेवियर क्लोजली. पर क्योंकि लोगों ने इनको अपने घरों में पेट रखा है एंड दे हैव बीन ऑब्जर्विंग देयर डेली बिहेवियर, सो वी हैव गैदर्ड सो मेनी फैक्ट्स अबाउट देम. सो वी नो अ नंबर ऑफ फैक्ट्स अबाउट दिस टाइनी हार्ड वर्किंग एंड इंटेलिजेंट क्रिएचर. An ant uses its feelers or antenna to talk to other ants by passing messages through them. See, these are the feelers or the antenna. जो इसके आगे ये जो छोटे छोटे से antenna type खड़े हैं ना, हमारी गाड़ियों में, हमारे घरों में पहले antenna बहुत लगता था. घरों में antenna जो लगता था टीवी का सिग्नल पकड़ने के लिए, उसके बिना हमारा टीवी सिग्नल नहीं पकड़ता था. Have you ever seen an antenna at your home? जब रेडियो की फ्रीक्वेंसी कैच करनी होती है देन वी नीड दिस. तो इन द सेम वे इनको फीलर या एंटीना कहते हैं और इसके थ्रू ही दे जस्ट पास देयर मैसेज टू ईच अदर. सो एन एंट यूजेस इट्स फीलर्स और एंटीना टू टॉक टू अदर एंट्स बाय पासिंग मैसेजेस थ्रू देम. इनके थ्रू इनका मैसेज जाता है, वॉच अ रो ऑफ एंट्स मूविंग अप और डाउन द वॉल.
हमने देखा है कि जो एंट्स होती है पूरी लाइन बना के चलती है। हमारे घरों में भी कभी चींटी आ जाती है तो आपने अपनी घर की दीवार पे भी देखा होगा या कहीं नीचे भी देखा होगा, दे जस्ट वॉक इन अ रो इन अ डिसिप्लिन्ड मैनर, देखा है सबने? ईच एंट ग्रीट्स ऑल द अदर्स कमिंग फ्रॉम द ऑपोजिट डायरेक्शन बाय टचिंग देयर फीलर्स। नाउ सम एंट्स आर कमिंग फ्रॉम दिस डायरेक्शन एंड सम आर कमिंग फ्रॉम दिस डायरेक्शन, सो व्हाट इज हैपनिंग, दे जस्ट ग्रीट ईच अदर फ्रॉम द ऑपोजिट डायरेक्शन बाय टचिंग देयर फीलर्स। So they just touch each other's feelers and they greet each other. Greet मतलब किसी को wish करना, hello hi बोलना, किसी को welcome करना. So in this way they talk to each other. Means हम ही नहीं बोलते हैं, वो भी बोल सकते हैं, but in their own way. See what is this? What is this? Ant hill. Yes, ant hill. So there are many kind of ants. The commonest among them are the black or red ones. We have seen them since we were children. अभी भी हम बच्चे हैं तो हमने उनको बचपन से ही देखा है, but haven't paid enough attention to them. But we don't pay attention to them. हम घबरा जाते हैं जब हमारे घर में कोई कीड़ी आती है तो हमें लगता है कि इसको भगाने के लिए we should do something, है ना? कभी हम कोई स्प्रे करते हैं, कभी लक्ष्मण रेखा लगाते हैं कि this is not a good sign. ऐसा माना जाता है ना? So we don't pay so much attention to them. Where do they live? In their comfortable homes called nests or anthills. Inko nest bhi bola jata hai, but anthills is the common terminology that we use for their homes. Each has hundreds of little rooms and passages. Abhi jo maine aapko piche photo dikhai thi, did you watch that photo clearly? Abhi jo maine dusri file khol ke aapko dikhai thi, did you watch that? So there were hundreds of little rooms and there were passages also. Passages kya hota hai? Raste. Yes. In some of these rooms, the queen ant lays eggs. So in the colony of the ants, there is only a queen. Usko queen ant bola jata hai, and only the queen egg ant lays eggs in different rooms. Wo different rooms mein jo apne एग्स है वो ले करती है, ओनली क्वीन डज सो, नो अदर एंट। अदर्स आर नर्सरीज फॉर द यंग वंस, जो और रूम्स हैं दे आर द नर्सरीज। नर्सरीज, नर्सरी क्या होती है, चलो बताओ मुझे, व्हाट इज अ नर्सरी? जहां पर किसी चीज की देखभाल। रेज योर हैंड्स बेटा। यस समरीत, समरीत यू टेल मी व्हाट इज अ नर्सरी। बच्चे बोल दिया करो जल्दी, डोंट वेस्ट टाइम, शी इज नॉट अनम्यूटिंग। यस तरनप्रीत। मैम जहाँ पर किसी चीज की देखभाल की जाती हो। हाँ जी, आपने कभी हैव यू एवर विजिटेड अ नर्सरी? तो बहुत सारे बच्चों ने नर्सरी विजिट की होगी जहाँ छोटे छोटे बेबी प्लांट्स होते हैं एंड दे आर टेकन केयर ऑफ। उनको अच्छे से सॉइल में रखा जाता है, दे आर फेड प्रॉपरली, दे आर वॉटर्ड प्रॉपरली, एंड वी जस्ट ब्रिंग दोज बेबी प्लांट्स एट आर होम एंड वी कीप दोज प्लांट्स एट आर होम। मींस जो बिल्कुल बेबी स्टेज पे होते हैं, जब हम उनको ग्रो करने के लिए, उनकी देखभाल करने के लिए कहीं रखते हैं, तो दैट प्लेस इज कॉल्ड अ नर्सरी फॉर द यंग वंस। यंग वंस आर ऑल्सो कॉल्ड ग्रब्स। वॉट आर द यंग वंस ऑफ एंट्स कॉल्ड? ग्रब्स। Okay, so you will need, you will learn this thing. Grum. You will remember this thing. Now see what is happening there. This is an anthill, this is their home, and hundreds of grubs are there in different rooms. Workers have their reserved quarters. हाँ जी, कुछ rooms में बच्चों को जन्म दिया जाता है, कुछ रूम्स में बच्चों की देखभाल की जाती है, बहुत सारे रूम्स उन्होंने बनाए होते हैं, एंड व्हाट डू द वर्कर्स डू? दे ऑल आर वर्कर्स, जो कोई चीज उठाए हुए हैं, जो कुछ कर रहे हैं, दे आर ऑल वर्कर्स, एंड दिस इज द क्वीन एंट, जिसका काम है बच्चों को जन्म देना, और बाकी जो वर्कर्स हैं वो बाकी के काम करते हैं। म्यूट योर सेल्फ। सो उनके अपने रिजर्व्ड क्वार्टर्स हैं, दे स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम सर्चिंग फॉर फूड, एंड वॉट डू द वर्कर्स डू? दे जस्ट स्पेंड देयर टाइम इन सर्च ऑफ द फूड। एज यू कैन सी हियर,
they are just searching for the food. They are bringing one or the other thing for the other ants. Some rooms serve as storehouses for this food. हाँ जी, यहाँ देखिए ये स्टोर हाउस भी है. These are the storehouses, जहां वो अपना फूड इकट्ठा करके रखते रहते हैं. हमें पता ना कि जब विंटर्स आती हैं, what do? They just hide in their homes and they just have all those food, all that food that they have collected in summers. हमने इसकी स्टोरी भी पढ़ी है ना, जब वो yes, grasshopper and the ant. हाँ जी, जो ant अपना फूड इकट्ठा करके रख लेती है, और जो grasshopper है, he just enjoys in the spring season, he just enjoys in the summer season, and he does not collect food, and then he comes to ant for asking for food, right? So ये storehouses yes. हैं उनके घर में. Soldiers have separate barracks. Now some ants have been given the name as soldiers. कुछ workers हैं, कुछ soldiers हैं. Okay, what is the purpose of soldiers? What is the duty of the soldiers? To protect. See, this is the barrack for an army. Army personnel. ये barrack है. Barrack is a large building where army personnel are kept. जहाँ army के लोगों को रखा जाता है. Where soldiers are kept with all the conveniences and everything is being taken care of. So these are the barracks, जहाँ वो रहते हैं, ऐसी building. और barrack जो होते हैं ना, ये बड़े ही special तरीके से बनाए जाते हैं. They are the buildings that can protect them. Means इनको बहुत ही ज़्यादा strong बनाए जाते हैं ये barracks, ताकि हमारे जो soldiers भी हैं, they can remain there peacefully and उनकी जो है वो रक्षा भी हो सके. These barracks are really very strong. Okay. Soldiers have separate barracks, so large building to house army personnel. No worker has ever tried to live in a soldier's house. हाँ जी, जो workers हैं वो soldier के घरों में रहने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि सबका अपना अपना room है. Workers have their different quarters. Soldiers have their different barracks. Sorry, here personnel के spelling गलत लिखे गए हैं. Let me correct it. Okay. No soldiers has ever gone out searching for food. अगर कोई worker soldier के घर में नहीं रहता, तो कोई soldier भी फूड की सर्च में बाहर नहीं जाता. बिकॉज दे हैव देयर डिफरेंट ड्यूटीज. द वर्क ऑफ द वर्कर इज टू फाइंड द फूड, एंड द वर्क ऑफ द सोल्जियर इज टू प्रोटेक्ट द यंग वंस. ओके, नो वर्कर और सोल्जियर और क्लीनर हैज एवर हार्म्ड अ ग्रब. ग्रब मींस द यंग वन ऑफ द एंट. कोई सोल्जियर, कोई वर्कर, कोई क्लीनर, दे डोंट ट्राई टू हर्ट अ ग्रब. ग्रब आर केप्ट इन डिफरेंट रूम्स, सो नो वन ट्राइज टू हार्म देम. No one tries to hurt them. So you see, an ant's life is very peaceful. कैसे peaceful हुई? Can anyone explain me? ये इतनी peaceful कैसे हुई? Yes, Kripi. Ma'am, because बहुत सारे जो उनके अंदर soldiers भी हैं और उनके साथ workers भी हैं, तो उनकी life peaceful है. हाँ जी, because they have divided their work. No one tries to enter in others' territory. ठीक है, जब कोई किसी के घर में घुसने की कोशिश नहीं करेगा, कोई किसी को डिस्टर्ब करने की कोशिश नहीं करेगा, हर एक बंदे को अपनी ड्यूटी पता है, तो ऑब्वियसली इट विल बी अ पीसफुल लाइफ, राइट? ईच डज इट शेयर ऑफ वर्क इंटेलिजेंटली एंड ब्रेवली एंड नेवर फाइट्स विद अदर मेंबर्स ऑफ द ग्रुप. इन द सेम वे, अगर हम फाइट ही नहीं करेंगे तो पीस ही होगी ना हर तरफ. हो सकता है ऐसे कि हम फाइट नहीं करें और पीस ना हो? नो, इट इज नॉट पॉसिबल. हम अपने घरों में भी हैं, हाउ वी जस्ट फाइट विद आवर सिबलिंग्स. या कभी हमारे घर के बड़ों के बीच में कुछ आर्गुमेंट्स हो जाती हैं. अगर ऐसी आर्गुमेंट्स हो ही ना, तो हमारे घरों में भी बहुत शांति रहे, है ना? तो दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट लेसन दैट वी कैन लर्न फ्रॉम देम, हाउ वी कैन लिव पीसफुली. नाउ इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द स्टोरी विल रीड. The queen ant has a pair of wings which she casts off before she begins to lay eggs. Eggs hatch and becomes grubs. Grubs change into cocoons and cocoons break to bring forth complete ants. The life of an ordinary ant in the anthill is a book which many of us seldom open. हाँ जी, आपको सबको पता है बटरफ्लाई का एक अपना पूरा लाइफ सर्कल है.
ऐसे ही जो टैटपोल्स होते हैं, जो फ्रॉग्स होते हैं, टैटपोल से कैसे फ्रॉग बनता है, मॉथ से कैसे बटरफ्लाई बनती है, कोकून्स बनते हैं बीच में, देन दे जस्ट डेवलप इनटू देयर फुल फ्लेज्ड बॉडी. इन द सेम वे एंट भी जो है वो पहले ग्रब के रूप में जन्म लेती है. हाउ डू दे बिकम एन एंट, लेट्स रीड दैट. द क्वीन इज द मदर ऑफ द एंटायर पॉपुलेशन ऑफ द कॉलोनी. कॉलोनी में आपको पहले ही दिखा चुकी हूँ वॉट इज अ कॉलोनी, जहां एंट्स रहती हैं उनको कॉलोनी बोला जाता है. सो द क्वीन इज द मदर ऑफ एंटायर पॉपुलेशन, सबकी मदर होती है वो. इट लिव्स फॉर अबाउट 15 years, इसकी लाइफ है 15 years. इट हैज अ पेयर ऑफ विंग्स, इसके दो सॉरी एक जो पेयर है वो विंग्स का होता है. बट बाइट्स देम ऑफ, बाइट्स देम ऑफ इज अ स्मॉल फ्रेज दैट वी यूज ग्रुप ऑफ वर्ड्स. इट्स मीनिंग इज टू सेपरेट समथिंग फ्रॉम समथिंग एल्स. जब हम किसी चीज को किसी और चीज से अलग कर देते हैं then it is known as bite off, to bite off. So iske jo pair of wings hai, it just separates from its body after its wedding flight. jab wo ek wedding flight leti hai, is ye ek udan bharti hai, us udan mein ye kya karti hai, ye apna ghar chhod kar kisi male ant ke paas jati hai. ye female ant jo hai, jo queen hai, वो अपनी वेडिंग फ्लाइट पे किसी मेल एंट के पास जाती है. उसको हमने एक पर्टिकुलर टर्मिनोलॉजी दे दी है, दैट इज वेडिंग फ्लाइट. दिस फ्लाइट टेक्स प्लेस ऑन अ हॉट समर डे. और ये कब होती है फ्लाइट इनकी, बहुत ही ज्यादा हॉट समर डे में. द क्वीन लीव्स द नेस्ट एंड गोज आउट टू मीट अ मेल एंट और ड्रोन. मेल एंट को हम ड्रोन भी कहते हैं. क्या कहते हैं मेल एंट को? ड्रोन. हाई अप इन द एयर, और दूर हवा में उड़ जाते हैं दोनों. ऑन इट्स रिटर्न टू अर्थ, जो और जब वे ये वापस जमीन पे आते हैं, इट गेट्स रिड ऑफ इट्स विंग्स एंड देन डज नथिंग बट ले एग्स. तो इस क्या होता है, इसके जो विंग्स हैं, द पेयर ऑफ विंग्स है, वो कट ऑफ हो जाती है इसकी बॉडी से. जब ये मेल एंट के कनेक्शन में आती है, उसके बाद जब वो वापस धरती पे पहुंचती है हवा में उड़ने के बाद, इसके जो विंग्स हैं इसकी बॉडी से अलग हो जाते हैं. एंड आफ्टर दैट इट जस्ट लेज एग्स, और उसके अलावा कुछ नहीं करती है. ये आपने साइंस में भी बहुत कुछ पढ़ा होगा इसके बारे में, है ना, कैसे बच्चे जन्म लेते हैं, कैसे क्या होता है, आपको साइंस में बहुत ज्यादा डिटेल में इसके बारे में बताया जाता होगा. एग्स हैच, हैच का मतलब टू ब्रेक एन एग सो दैट द बेबी कैन कम आउट ऑफ इट. एंड ग्रब्स कम आउट, ग्रब यहाँ लार्वा को भी बोला जाता है, क्योंकि वो बहुत ही छोटे लार्वा के रूप में जन्म लेते हैं. जैसे मॉथ है, जैसे टैटपोल है, वो पहले लार्वा होता है. सोल्जियर्स गाइड देम एंड द ड्यूटी ऑफ द सोल्जियर इज टू गार्ड देम, सॉरी गाइड नहीं गार्ड देम. वर्कर्स फीड एंड क्लीन देम, जो वर्कर्स होते हैं वो उनको खाना देते हैं, उनकी सफाई करते हैं, उनको साफ सुथरा रखते हैं. ओके, एंड ऑल्सो कैरी देम अबाउट डेली फॉर एयरिंग एक्सरसाइज एंड सनशाइन. जैसे हम अपने छोटे बच्चों को बाहर, उनको धूप में बिठाते हैं, उनको हवा के लिए बाहर ले जाते हैं, सो इन द सेम वे ग्रब्स आर ऑल्सो कैरिड अबाउट डेली फॉर एयरिंग, फॉर एक्सरसाइज एंड फॉर सनशाइन ऑल्सो. टू और थ्री वीक्स लेटर ग्रब्स बिकम कोकून्स, 3 हफ्ते के बाद ये कोकून बन जाते हैं. एंड लाई विदाउट फूड और एक्टिविटी फॉर 3 वीक्स मोर, और बिना किसी भोजन के, बिना किसी एक्टिविटी के ये 3 वीक्स और ऐसे ही लेटे रहते हैं. देन द कोकून्स ब्रेक एंड परफेक्ट एंट्स अपीयर, और उस कोकून से फिर एक परफेक्ट एंट बन जाती है. नाउ इट्स टाइम फॉर टीचिंग एंड ट्रेनिंग. अब जब वो एंट बन गई, जैसे हम अपने बच्चों को छोटी छोटी चीजें सिखाते हैं, उनको ट्रेन करते हैं किसी चीज के लिए. फॉर एग्जाम्पल, एक बहुत ही छोटा बेबी है, हम उसको पहले टॉयलेट वॉशरूम के लिए हम उसको बताते हैं कि कैसे आपको बताना है. इन द सेम वे एंट्स आर ऑल्सो ट्रेन्ड. द स्मॉल एंट्स आर रेडी आफ्टर अ फ्यू वीक्स, सॉरी नाउ इट्स टाइम फॉर टीचिंग एंड ट्रेनिंग. न्यू एंट्स लर्न देयर ड्यूटीज फ्रॉम ओल्ड एंट्स एज वर्कर्स, सोल्जियर्स, बिल्डर्स, क्लीनर्स एक्सेट्रा. तो जो अब ये एंट्स बनी है नई वाली, ये पुरानी एंट्स से वो सब चीजें सीखते हैं जो पुराने कर रहे होते हैं. After a few weeks training, the small ants are ready to go out into the big world of work. Now their area of work has been divided and they also go out in the new world. वो भी एक नए संसार में कदम रखते हैं for their work. An anthill is a home not only for ants but also for some other creatures. You will be surprised to know कि anthill में सिर्फ ant नहीं रहती है, वहां कुछ और creatures भी रहते हैं, like beetles, lesser breeds of ants and the green fly. Green fly देखी है किसी ने? No.
मैंने देखी, हमने देखी है, वो उसके आगे ना ग्रीन कलर के ही उसके जो विंग्स के पास वो ग्रीन कलर का रिफ्लेक्शन आता है, उसको ग्रीन फ्लाई बोला जाता है। बीटल्स होती है एंट हिल्स में, और बहुत ही जो लेसर ब्रीड्स हैं, जो बहुत ही कम प्रजाति की एंट्स होती हैं, वो मिलती हैं। सो व्हाई डू एंट्स वांट दीज एलियन क्रिएचर्स टू लिव इन देयर नेस्ट? उनके लिए तो एलियन हुए ना। एलियन क्या होता है? जो हमारे प्लेनेट का नहीं है, जो हमारी दुनिया का नहीं है। बट व्हाई डू दीज स्मॉल एंट्स कीप देम एट देयर होम्स? फॉर सेवरल रीजंस। उसके काफी सारे रीजंस हैं। सम गिव ऑफ स्मेल प्लेजेंट टू द एंट्स सेंसेस। कुछ जो है बहुत ही अच्छी खुशबू देते हैं एंट्स को, दैट इज वाई दे आर केप्ट देयर। ओके, अदर्स गिव स्वीट जूसेस। कुछ से बहुत स्वीट जूस मिलता है उनको। एंड सम आर जस्ट पेट्स और प्लेथिंग्स लाइक कैट्स एंड डॉग्स टू ह्यूमन बीइंग्स। और कुछ को ये एज पेट रखते हैं, जैसे हम अपने घरों में पेट रखते हैं, डॉग रखते हैं या कैट रखते हैं, इन द सेम वे दे ऑल्सो कीप अ पेट एट देयर होम। द ग्रीन फ्लाई इज द एंट्स काउ। जैसे हम अपने घरों में काओ रखते हैं, वो ग्रीन फ्लाई इसलिए रखते हैं क्योंकि उनके लिए एज अ काओ वर्क करती है। द एंट्स ट्रेन इट टू गिव हनी ड्यू। हनी ड्यू क्या होता है? स्वीट स्टिकी सब्सटेंस, जिससे हनी मिले, लाइक मिल्क। ठीक है, जैसे काओ मिल्क देती है, वैसे ही ग्रीन फ्लाई जो है वो हनी ड्यू देती है। तो इससे हमें हनी ड्यू मिलता है, और एंट्स उनको ट्रेन करती है विद अ टच ऑफ देयर एंटीना, अपने एंटीना से टच करके। They milk it just as we milk the cow. जैसे हम गाय से दूध मिल्क करते हैं, we milk the cows in the same way. They milk the green flies. Okay? Green fly honey bee के जैसे थोड़ी सी इनसे बड़ी होती है, जैसे हनी भी बड़ी होती है ना, वैसे ग्रीन फ्लाई थोड़ी सी बड़ी होती है, और उसमें से भी हनी ड्यू मिलता है। Have humans learned as much as ants have? क्या इंसानों ने इतना कुछ सीखा है जितना इस छोटे से इंसेक्ट ने सीखा है? देखो कितनी डिसिप्लिन लाइफ है, कैसे उन्होंने अपना वर्क सारा डिवाइड कर रखा है, एंड एवरीथिंग, दे लिव जस्ट पीसफुली। परहैप्स दे हैव, बट दे हैवंट पुट देयर लर्निंग टू गुड यूज। अब इंसानों की बात हो रही है कि हमने सीखा तो बहुत कुछ है, बट वी डोंट पुट एवरीथिंग इन टू यूज। हमें पता है कि लड़ना नहीं है, फिर भी हम लड़ाई करते हैं। हमें पता है कि हमें अपना शेयर ऑफ वर्क करना है, फिर भी हम नहीं करते हैं। वी जस्ट ट्राई टू मेक द थिंग्स फ्रॉम अदर पर्सन, कि कोई और पर्सन हमारा काम कर दे। We just make them to do our work, है ना? They may still learn a few things from this tiny teacher. इंसान जो है अभी भी इस tiny teacher से बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो क्या सीख सकते हैं? Hard work, sense of duty and discipline, cleanliness, care for the young ones, and above all, a firm loyalty to the land where they live. तो जहां वो रहती हैं, वो उसके लिए बहुत ही loyal होती हैं। So in the same way, we should be loyal to our motherland. Hana, we should have that sense of duty. We should be disciplined. We should take care of cleanliness. We should do hard work. And we must care for the young ones also. I hope this chapter is clear to you. So there is a small test for you regarding this chapter in the form of Google form. Let me paste that. Thank you so much.